बर्तमान आम आसिक पहुँचीचु भद्रक जिला अंतर्गत चांदबाली ब्लॉक चोड़दिया ग्राम पंचायत रे जेहेतु चांदबाली बासी समुद्र कूलिया अंचल बास करती से विभिन्न प्रकार समस्या आसे केतबेले नई बढ़ी अदिनिया वर्षा बन्या जेहेतु समुद्र कूल चाषी मैंने चाषी करते मेरुदंड संपूर्ण बर्तमान भांगी जाइए जेहेतु से समुद्र कूलिया अंचलवासी बर्तमान आम आसिक एक चाष जमी पहुँचीचु ये आप देखिपे चाष जमी एक पोक लगी जाइए जोटा कि संपूर्ण चाष जमी नष्ट हो जाइए या पूर्व अनेक बात्या बन्या आसी जो फल चाषी मानकर बहुत प्रकार समस्या आसी थाए तो आम पाखे जड़े चाषी अच्छा आम सीधा सड़क सहित कथा और पचारि बुझा प्रकृतर समस्या कौन रही ये चाष को लेकिन से मतामत कौन रही परिचय देवे आज्ञा आम घरटा हूँ चांदबाली ब्लॉक चोड़दिया ग्राम पंचायत चोड़दिया ग्राम रे आज्ञा कौन कह जो समस्या आज कौन समस्या हूँ वर्ष चाष जो लुणा पानी बुड़ी जाइला चाषी प्राय बिहन पकई पार नथिले विभिन्न आड़ू बिहन किणिकी आनिकी चाष केयार रे रुई सारा पर बर्तमान जो समस्या पोकमरा औषध मारी बर्तमान धानर सब पोक लगी जाफल कि चाषी बर्तमान मुंडर हाथ देके आम बसचु चांदबाली ब्लॉक रे आमर जो कृषि संप्रसारण ऑफिसर माने रोचंती से दिने चोड़दिया ग्राम पंचायत कि चोड़दिया ग्राम को आसवा ना धरती नहीं तेणु आम कौन करूँ सहीटा को आम केमी बचीबू यहाँ पोक लगी जो कहते आज लगी पूर्व एमती अनेक समस्या अनेक समय लगे आम औषध मारिक ये करूँ कि एथर जो पोक लगी ये कौन औषध मानुना ये जो चाषर ये जो समस्या विभिन्न समस्या होची पोक लगुच अनेक समय नई बढ़ी आसूँ ये संपर्क आप अभियोग पूर्व आगर अभियोग ब्लॉक रे प्रति वर्ष करूँ कि सेठू कहीं आसती ना ना आम निजे पचारि उचारिक जो आपणकर औषध दुकान की पचारिक आनिक औषध सब मारू चांदबाली ब्लॉक रु जड़े कृषि संप्रसारण ऑफिसर एपर्यंत कि ग्राम सेवक दिने चोड़दिया पंचायत को आसती ना आम पाखे आउ जड़े भी चाषी अच्छा सहित आम डायरेक्ट कथा पचारि बुझा प्रकृति समस्या कौन ये चाष को नहीं जो पोक लगी से कौन प्रतिक्रिया रखुच्च आगे देखु ये बिल 2 एकर खंड बिल ये मोर पोक लगे विष पकई साप माछ कुचिया मरिया कि पोक मरुना आम चाषी मैंने कौन करूँ मुंडर हाथ दे बिल कथर बसमु ना जो लोक दिहना कर लोन कौट सुझीमु ना विष खाई मुंडार शुईमु सरकार को कौन दाबी जनइबे सरकार दाबी सरकार आमको कौन किमी उपाय कि दान देवे कौन करेंगे से सरकार बुझे ना मुझे 2 एकर जमीन धान मुझे देखा ये प्रकार मोर पोक नागी सब सरकार जहाँ बुझा ता बुझे आउ ये समस्या केते दिन है ये समस्या है 8 दिन 10 दिन भीतर विष स्प्रे कले साप कुचिया शेवल माछ कराणी माछ मरिया पोक मरुना पोक से आम पत्र चिरी देखला पोक से रही सब आपड़ देखुले आम चाषी मानक नहीं एक समस्या को लोक मान सामना को आनी एवं केवल गोटे जिन देखा बाकी रहा एम खबर प्रसारण है सरकार के तत्पर उठुंट से सरकार सहायता कौन जोगाई देउछंती। चांदबाली विजय महाली रिपोर्ट फोकस प्लस।